तुम सोच रहे होगे कि इस छोटे से बर्ड पर इतनी सारी चींटियां चढ़ी हुई हैं, पर यह बर्ड कुछ कर क्यों नहीं रहा, ना यहाँ से उड़ रहा है। दरअसल बर्ड्स को पैरासाइट की वजह से उनके पंखों में डिस्कम्फर्ट होता है, तो वो एक अजीब सा बिहेवियर दिखाते हैं जिसे एंटिंग कहते हैं। बर्ड्स खुद चींटियों के घोंसले के पास जाके शांति से बैठ जाते हैं और चींटियों को अपने ऊपर चढ़ने देते हैं। चींटियां अपने डिफेंस के लिए फॉर्मिक एसिड रिलीज करती हैं और ये एसिड बर्ड्स के पैरासाइट को खत्म करता है और उनके पंखों को क्लीन कर देता है, और इस पूरे प्रोसेस से बर्ड की बॉडी के सारे पैरासाइट्स खत्म हो जाते हैं, जिससे बर्ड्स को सुकून मिलता है।